નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ સાત વિષય છે હિન્દી તેમાં પેલા સેમેસ્ટરમાં પાઠ ચોથો આ પાઠનું નામ છે કથની ઓર કરની આ પાઠના ગાલા સ્વાધ્ય પોથીના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડિયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ સાત વિષય છે હિન્દી તેમાં પહેલાં સેમેસ્ટરમાં ગલા સ્વાતી પોનો પાઠ ચોથો આ પાઠનું નામ છે કથની ઓર કરની તેમનો સાહિત્ય પ્રકાર નિબંધ पहला प्रश्न निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उसका क्रम अक्षर प्रश्न प्रश्न के सामने दिए गए बॉक्स में लिखिए पहला मनुष्य स्वयं को क्या समझता है जवाब माओ से ऑप्शन ए गुणों की खान बीचों प्रश्न बस में ड्राइवर के बैठने की जगह को क्या कहते है तो जवाब माओ से ऑप्शन डी कैबिन त्रीजो प्रश्न मकान मालिक कितने महीने का किराया लेने आया था चार महीने का चौथा प्रश्न बिजली का बिल जमा कराने गए का का पोता कितने वर्ष था? साल का। पांचवा प्रश्न आदर्श की बातें करना पर उन्हें न अपनाना यह आचरण के लिए अच्छा नहीं होता प्रश्न नंबर कोष्टक में से सही

बसों में धूम्रपान करना वर्जित है पांच सदा अपनी बारी की प्रतीक्षा करनी चाहिए छठू कई लोग आदर्श की बातें करते हैं उन्हें अपनाते नहीं प्रश्न नंबर सही वाक्यांश चुनकर विधानों को पूर्ण कीजिए पहला वाक्य पार्क में लोगों के आने जाने से फूलों के पौधे लगाने वाले को लगा कि लोग इन फूलों को तोड़कर ले जाएंगे एक सचन ने अपने पोते को सिखाया था कि हमें कोई काम गलत ढंग से नहीं करना चाहिए बसों में लिखा होता है, है। करना वर्जित त्यार नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए पहला प्रश्न मनुष्य स्वयं को क्या समझता है मनुष्य स्वयं को गुणों की खान समझता है बीजो प्रश्न फूल तोड़ने वाले सज्जन ने अपने शर्म मिटाने के लिए क्या कहा फूल तोड़ने वाले सज्जन ने अपने शर्म मिटाने के लिए कहा मैं फूल पूजा के लिए तोड़ रहा हूँ तीजो प्रश्न बस कंडक्टर ने यात्री को क्या करने से मना किया बस कंडक्टर ने यात्री को बस में बीड़ी पीने से मना किया चौथा तो प्रश्न कंडक्ट कंडक्टर के अनुसार बस में धूम्रपान का निषेध किसके लिए है किसके लिए नहीं कंडक्टर के अनुसार बस में धूम्रपान का निषेध यात्रियों के लिए है ड्राइवरों और कंडक्टरों के लिए नहीं पांचवा प्रश्न दुकानदार ने अपने बेटे के प्रति क्या पक्षपात किया दुकानदार ने ग्राहक को दुकान के सामने स्कूटर खड़ा करने से रोका पर अपने बेटे को नहीं छठो प्रश्न मकान मालिक क्यों हंसने लगा मकान मालिक किरायादार के बेटे से यह सुनकर हंसने लगा कि पिताजी कहते हैं कि वे घर पर नहीं हैं सातवा प्रश्न बिल भरने के लिए कतार में न खड़े होने वाले सज्जन ने अपने पोते को क्या सिखाया था कोई भी काम कभी गलत ढंग से नहीं करना चाहिए आठवां प्रश्न जग में सम्मान प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना चाहिए जब कथनी और करनी समान होती है तब जग में सम्मान मिलता है प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्न फूल लगाने वाले सज्जन की कथनी और करनी में क्या अंतर था फूल लगाने वाले सज्जन ने पार्क में एक तख्ती टांग दी थी उस पर लिखा था फूल तोड़ना मना है वहां से आने जाने वाले लोग तख्ती को पढ़ते तख्ती पर लिखी गई सूचना के कारण वे फूल नहीं तोड़ते थे एक दिन सुबह लोगों ने लगाने वाले सज्जन को ही पार्क में फूल तोड़ते देखा, जिस काम को करने से उन्होंने दूसरों को मना किया था उसे वे स्वयं ही कर रहे थे इस प्रकार फूल लगाने वाले सज्जन की कथनी और कथनी में अंतर था त्यार बीजों प्रश्न बस कंडक्टर के व्यवहार में उसकी कतनी और करने का भेद किस प्रकार प्रकट हुआ बस में यात्रा करते समय एक यात्री बीड़ी पीने लगा उसे देखकर कंडक्टर ने उससे कहा कि बस में बीड़ी सिगरेट पीना मना है उसने यात्री की चलती हुई बीड़ी खिड़की से बाहर फिकवा दी थोड़ी देर बाद कंडक्टर और ड्राइवर सिगरेट पीने लगे एक यात्री द्वारा टोकने पर कंडक्टर ने कहा कि बस में धूम्रपान करने की मनाही केवल यात्रिकों के लिए है ड्राइवर और कंडक्टरों के लिए नहीं तीजो प्रश्न दुकानदार की कथनी और करने की पोल कैसे खुल गई एक व्यक्ति दुकान के सामने अपना स्कूटर खड़ा करना चाहता था दुकानदार ने उसे वहां स्कूटर खड़ा करने से रोकते हुए कहा कि दुकान के सामने सड़क पर स्कूटर खड़ा करना ठीक नहीं है दुकानदार की बात मानकर उसने अपना स्कूटर दूसरी जगह खड़ा कर दिया इतने में दुकानदार का बेटा आया उसने दुकान के सामने सड़क पर ही अपना स्कूटर खड़ा किया परंतु दुकानदार ने उसे मना नहीं किया इस प्रकार दुकानदार की और करने की पोल खुल गई चौथा प्रश्न किरायेदार को शर्मिंदा क्यों होना पड़ा जवाब किरायेदार अपने घर एक मित्र से बात कर रहा था उसी समय मकान मालिक उससे बाकी किराया लेने आया उसने दरवाजा खटखटाया किरायादार ने खिड़की से झांक कर उसे देखा उसने अपने बेटों को समझाकर बाहर भेजा बेटे ने कहा पिताजी कहते हैं कि वो घर पर नहीं है बेटे की बात सुनकर मकान मालिक हंसने लगा घर में बैठा मित्र मुस्कुराया पांचवा प्रश्न धूम्रपान का निषेध है कहा और क्यों लिखा होता है बसों और रेलगाड़ियों जैसे सार्वजनिक वाहनों में लिखा होता है अस्पतालों सिनेमागृह और दवाखानों में भी बाग बगीचे पुस्तकालय धर्मशाला और सार्वजनिक शौचालय आदि स्थानों पर पटियाँ लगी होती है धूम्रपान से वायु प्रदूषित होती है प्रदूषित वायु सांस में लेने से छाती और फेफड़े की कई बीमारियां होती है इसीलिए धूम्रपान का निषेध है ऐसा लिखा होता है छठो प्रश्न लोग कहाँ कहाँ कतार में खड़े रहते हैं? लोग ट्रेन सर्कस प्रदर्शनी और सिनेमा के टिकट के लिए कतार में खड़े रहते राशन की दुकान पर राशन लेने के लिए लाइट या टेलीफोन का बिल भरने के लिए कतार में खड़े रहते हैं। बस में चढ़ने के लिए कतार में खड़े रहते हैं બેંક મેં પૈસે જમાને કરને યા કે ખરીદી કા બિલ ચુકાને લઈ મોલ કતાર મેડે રહે ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર છ નિમ્નલિખિત મુહાવો કા અર્થ લિ કર વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે પહેલું છે ગુણો કે ખાન તો તેનો અર્થ હશે બહુત ગુણ વાક્ય આપતો સદગુણો કી ખાન બીજું પાણી પાણી હો જાન તેનો અર્થ હશે બહુ લચિત હોના વાક્ય

ત્યાર પછી ત્રીજી નિશાની છે ઉદ્ગાર વાક્ય તો આવશે ઉદ્ગાર ચિહ્ન અલ્પ વિરામ પાંચમી અવતરણ ચિહ્ન અને છઠ્ઠી યોજક ચિહ્ન ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર આઠ નિમ્નલિખિત વાક્યો મેં વિરામ ચિહ્નો કા પ્રયોગ કીજીએ પેલો અહીં જે વાક્યો આપેલા છે તેમાં આપણે યોગ્ય વિરામ મૂકી અને વાક્ય પૂર્ણ કરવાનું છે તો મેં એ પ્રમાણે વાક્યો લખ્યા છે તો ચાલો જોઈએ पेलु वक्य फूल तोड़ना मना है बीजू वाह कितना सुंदर दृश्य है तीजु वक्य बसों में लिखा होता है धूम्रपान वर्जित है चौथु वक्य धारा रात दिन पड़ती रहती है पांचवा वाक्य पौधे बारिश में ही क्यों लगाए जाते हैं त्यार पछी प्रश्न नंबर नौ कोष्टक में से दिए गए शब्दों को उचित क्रम में रखकर उदाहरण के अनुसार વાક્ય લિખીએ અહીં જે કોષ્ટકમાં શબ્દો આપેલા છે તેને આપણે યોગ્ય ક્રમ પ્રમાણે ગોઠવી અને વાક્ય બનાવવાના છે તો ચાલો જોઈએ વાક્યો બનાવ્યા છે મેં હરરોજ ખેલ જાતા હું બીજું વાક્ય સબકો કથની કરતા રખની ચાહી ત્રીજું વાક્ય વે સે અચ્છે પૌધે લાઈએ હે चतुर्थ वाक्य फूल तोड़ना मना है। ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 10 निम्नलिखित कहावतों का अर्थ लिखिए। पहली कहावत आम के आम गुठलियों के दाम तो તેનો અર્થ છે દોહરા લાભ લેના। બીજું જેસી કરને વેસી ભરની તો તેનો અર્થ છે કર્મો કે અનુસાર ફળ મળના। ત્રીજું છે સાચકો આંચ નહીં તો તેનો અર્થ છે सच्चे व्यक्ति को कोई भय नहीं होता। चतु काला अक्षर भेद बराबर तो तीनों अर्थ ऐसे बिल्कुल पठाल लिखा न हो ना होना ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર निम्नलिखित शब्दों के भाववाचक संज्ञाएं बनाइए सच्चा सच्चाई ऊंचा उच्चा, ऊंचाई बच्चा बचपन लंबा लंबाई अमीर अमीरी बूढ़ा बुधा, बुढ़ापा ત્યાર પછી प्रश्न नंबर 12 નિમ્નલિખિત વાક્યો મેસે રેખાંકિત સંજ્ઞા કા ભેદ લીખીએ પેલું વાક્ય આપેલું છે મનુષ્ય અન્ય પ્રાણીઓ અહિંસા ભાવવાચક ત્યાર પછી ત્રીજામાં ભીડ સમૂહવાચક ચોથા વાક્યમાં ક્ષમા ભાવવાચક પાંચમા વાક્યમાં ફૂલ જાતિવાચક છઠ્ઠા વાક્યમાં છે વિનમ્રતા ભાવવાચક સંજ્ઞા અને સભા તો વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ સાત વિષય છે હિન્દી તેમાં ગાલા સ્વાધ્યાય પોથી માં પાઠ ચોથો આ પાઠનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળ પુનરાવર્તન એકનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પુનરાવર્તન એકની અંદર ત્યાં સુધી આવજો વિડીયો જોવા બદલ આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર